अस्सलामुअलैकुम एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल सराकी मुंडा तो जी खैर आज का जो ब्लॉग की वो बनती सारा सराकी तो असा कमले वैसे मैं फिर 12 चीज ठीक है तो ये जो साहब और रहा नहीं कीड़ा ये आते भाई 12 चीज वाली मतलब नहीं है मैं मन्ने की था भाई ना है ना 12 ज़्यादा ना फोन का मसला है ना लेकिन इस आख्या नहीं बनना तो मैं क्या चलो राउंड मरी ने तो मीर दूर का नज़ारा जो वो कहने 12 सिक्के जो सारे मीर पूरे ना 12 सिक्के में लगता तो असा मैं पे डैम से बस डैम से बन के कहने अभी डैम से किया रही 12 जेड़ी होते वोट निकले ये बात तो मैं ही ना मोबाइल जेड़ा शापर भाग फ्लैश वाली जात उस राह किया और पता नहीं बचता आगे रही उम्मीद है कि बच वैसी जुगाड़ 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 हाँ भाई स्लो कर मोटे आवाज़ नहीं जाएगी इतना भी स्लो ना कर बस हल्का हल्का चला कहते पागल मार गए हैं लेकिन इधर ढेर लगा हुआ है पागल ये भैंसों का बाड़ा छाड़ा जो है वो है भैंस भी रह गई है ये भाई साहब भी जा रही है खेड़ी के साथ मेरा चांद बुखार थी ना नानी नानी बेड़े नानी का नाम पता ही ना चिट्ठी मिल जाएगी चिट्ठी मिल जाएगा बता तू अंग्रेज दिला ठीक है चल बर्गर इन्हें गड़ा पता मान नानी सराकी आँधी गई शुक्र है लेकिन तो इस साइड बाद में अपना उर्दू वर्जन ही जानता पे इस पास है ना ज़्यादातर जेड़े ना वो मस्जिद वाड़े शाड़े ना ते बाकी ये प्रोजेक्ट ही सारे को बनना पे पता नहीं बनती के सानी दा पता ही पड़ी भाई बनना के तो मिला जी 12 चीज़ जाएगा किस साइड जाएगा पहले इधर जाते हैं पहले वाकिंग ट्रैक जाएगा पहले उधर जाते हैं चल पहले ऐसा रहने था वाकिंग ट्रैक थे तो वहाँ तो सही डैम की दूसरी साइड है मैं बड़े अजीब लगता था यार क्योंकि मोबाइल छड़ा तो अल्लाह करे कि एकदम पानी ना बढ़े जो पानी बढ़ा तो आज यो साढ़े ग्राम जरा वो बढ़े वैसे मोटे तुझे सकून मिल रहा है मुझे तो बहुत मज़ा आ रहा है देख सकते हो तुम डैम जरा बिल्कुल तार है सही सही ठीक है नज़र बना दी बारिश की वजह तो दो नमूने मेरे साथ लेके आते थोड़ा सा देना ये डैम के कोल है तकरीबन ज़्यादा ढाबा शाबा बारिश कर सकते हो लेकिन फिलहाल ये जरा है ना बिल्कुल भी इंजॉयमेंट वाला बहुत ठीक है ये डैम मतलब नीचे नाला डैम लेकिन ये ज़्यादा चढ़ा है तो वो सामने बनता पे ये कौन सा ऑफिस है इसी होटल बनता पे तो इसके पता नहीं तो 10 के 12 साल थी थले खलोतियाँ कश्तियाँ शश्तियाँ है ना तो बोटिंग वगैरह बोटिंग क्लब क्लब सारा कुछ है और मैं जूम करके ना दिखा सकता क्योंकि मोबाइल जो शापर ही थे तो उस टच को नहीं रखना तो बाकी नहीं लगी सकता बस क्लिक कराना तो उसे टच नहीं था लेकिन एक ऐसा घरों जैसे आप निकले आते ना तो बाहर जी थोड़ी स्लो है लेकिन हम जो मामला है ना वो हाई ठीक है तो मोबाइल जो खैर से वॉकिंग ट्रैक पे हम लोग पहुँच चुके हैं सॉरी अपना आया एक तो मैं भूल गया भैया जो हो गया मैं सराई की जनाब ते ना इतने को बंदा ना बंदे की जाते एक चाचा खला घूमते का पता नहीं करना लगा खला लगा कि नहीं खला बाकी ये वे कि डैम का दिखाओ सर डैम का व्यू दिखाओ तो डैम वगैरह है ना वो जो सारा फुल है तो ज़्यादातर अवामुल नास जी गर्मियों के ज़्यादा होने ना देखना ही तो बाकी वो बेड़ियाँ शेड़ियाँ मेरा तो पानी की इंजॉय करना चाहते तो ही कर सकते हो नमूना जब व्लॉग बनाते हैं तो बात कर रहा हूँ उसी तरह कैमरा रखते तो बाकी ये कि इतने बनना चाहता कोई नहीं एक भाई साहब भी थे एक मैं थे एक चाचा खिला पता नहीं कहना तो पकड़ लेना तो बाकी 5 4 जड़ा वो भी खा ली पे हाँ चौकमटा थी और ऐसे ना आज जेड़ा मेरा तो रुको नहीं मैं तो चले चंगे नहीं लगते इतना बाण है क्या आज आगे चलते हैं थोड़ा बंदे शंदे आते हैं बंदे शंदे आते हैं फिर एंजॉय करना मैं जाता ही कपड़े आज खाने वाली गए कपड़े तो आज भी वैसे समझना मैं अपने दोस्तों के नाल कल ही आना बारिश आई तो आज भी आना तो आज फिर बारिश हो तो है को नहीं तो नसीबा लिखे था वॉकिंग ट्रैक में आना इसके बाद ये और तो कुछ ही नहीं बस बंदा टाइम शाइम दे रहा हूँ पास कर सकते ऐसे ही आते आते जितना ट्रैक कर जितना मैं पहले 10 बजे तकरीबन ऐसे ही आया इतने 4 के क्योंकि ये सारियाँ पौड़ियाँ है ना जिससे बैठ के जड़े ना 5 से 3 साल लगाए
ते अब्दुल्ला तो मैं पहले दिखाया ना, अब्दुल्ला भाई जो मैं अक्सर वहदा रहना बाकी ड्राइव दी गई सारे पास। तो एक होर जो आई ना तीसरा पिछू वो भी आ गया, तो वह आई तकरीबन रशिया वो MBBS करन गया उतों, तो वो भी वापस आ गया। तो उन्होंने नाल आज मिलावना ही, लेकिन बारिश आई वो फिर आ नहीं सके। तो लेकिन ये कि जल्द मिल सही उन्होंने। तो बाकी एक सारा एक पॉइंट आई दूसरा जो है ना जिसे सीढ़ियाँ खत्म होनी ना एंड पॉइंट उसकी साइड से जगह का पत्थर बनाया तो वो सारी सीटें हैं। तो बस ये है कि बस आते आते थोड़ा टाइम इंजॉय करेंगे बस। बाकी आवाम उल्लास जी वो भी आँदी थी तकरीबन फैमिली ये है कि चाहे बारिश ना आने दी बचपन दी यादां रोज़ थी गई। तो ये कैमरामैन साहब इन्हें शौक है ठेका आने का। इतने हूँ एक रील बनती, क्या आपने कभी भैंस को पानी में नहाते हुए देखा? हाँ देखा। आपने देख के बोला। तो बाकी कोई नहीं, बस थोड़ा सा इंजॉय करीना फिर मैंने घर। तो शौक मट्टा ठीक है तेरा उबेर हो हाँ जी सर। हाँ हाँ यदि तमीज़ नाल मैं मर वना शाला मैंने को चाह खड़े जी सर। एडी इज्जत ना दे मैंने देखो कैमरा कुछ ही कर सकता है, एडी इज्जत दीदा पाया मैं चोर, हालांकि इतनी तमीज़ ना देखो तो ये जी साइड रोड है ज़्यादा फेमस है ना, ज़्यादातर आवाम की जी है ना मीरपुर की आवाम उन्होंने पिक्चर जड़ियाँ अच्छी आनियाँ इस रोड नाल। तो बाकी पार्क वगैरह जो खाली वैसे इतने मैं देखो ना स्टार्ट गया तकरीबन ईदा शीदा तो गया एक दो बजे, उस तो बाद कोई नहीं सारा फिर टाइम इतना ही गुजरता है कल वाक कर छोड़ी ये वो सारा सिस्टम। लेकिन ये है कि ये जड़ा है ना छड़ियाँ का ये छड़िया करने जी जगह वो फिट है एक तो तकरीबन रठवा पुल मैंने घर ते तैयारी शरी कर को नमाज दी क्योंकि नमाज के टाइम ना शाम थी गई। तो बाकी कपड़े शपड़े चेंज करीने तो ज़्यादा ना रुकते बारिश क्योंकि बीमारी में चेंज है ना क्योंकि कल स्कूल ही करना।